तो दोस्तों अगर आप बोया का माइक यूज़ करते हैं और बोया का माइक यूज़ करने में एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जब आप बोया का माइक को अपने मोबाइल में प्लग इन करते हैं तो प्लग इन करने के दौरान होता क्या है कि जो भी चीज़ आप बोलते हैं तो अगल बगल की जो नॉइज़ होती है काफ़ी कैच करता है और आपको जैसे लगेगा कि आप जैसे रूम में कोई वीडियो बना रहे हैं और रूम में वीडियो बनाने के दौरान आपको लगेगा कि जो रूम की जो साउंड है वो चारों तरफ की साउंड गूंज रही है। अगर आपको बोया में इस प्रकार का प्रॉब्लम मिलता है तो इसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि इसको आप कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अभी आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो मैं यहाँ पे माइक यूज़ कर रहा हूँ, ये माइक है माइनो का और इस माइनो के माइक में आप देख सकते हैं साउंड क्वालिटी कितनी बेटर आपको मिल रही होगी। तो आपको ये पता चल जाएगा कि माइनो का माइक और बोया का माइक में क्या डिफरेंस है और उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि बोया का माइक को कैसे आप माइनो के माइक से भी ज़्यादा बेटर यहाँ पे साउंड निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि इस बोया का माइक आपको लगा के दिखाऊंगा और उसके बाद आप यहाँ पे देखिएगा कि आपको साउंड क्वालिटी कैसी मिल रही है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो माइनो का माइक है उसको निकाल लिया है और जो बोया का माइक है ये प्लग इन कर लिया। आप देख सकते हैं ये वायर आपको देखने को मिलेगा, ये कंडेंसर आपको देखने को मिलेगा, ये मैंने यहाँ पे प्लग इन कर लिया है। और प्लग इन करने के बाद आपको इस प्रकार की साउंड और प्लग इन करने के बाद दोस्तों आपको इस प्रकार की यहाँ पे साउंड देखने को मिल रही है। चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि इसको क्लिप कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पे देखिएगा जो आपको यहाँ पे साउंड की क्वालिटी देखने को मिल रही होगी आपको उतनी बेटर देखने को नहीं मिल रही होगी जिस हिसाब से माइनो की माइक की मिल रही थी। अब दोस्तों बहुत से यूजर आपको सजेशन देते होंगे कि 1 मिनट तक आप मत बोलिए, उसके बाद बोया का माइक ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। पर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, आप इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों सॉर्ट आउट कैसे करना है, तो सबसे पहले आप अगर अपने मोबाइल यूज कर रहे हैं तो मोबाइल को क्या करना है कि उसकी जो बैक कवर है उसको निकाल लेना है और बैक कवर निकालने के बाद आपको बोया का माइक को प्लग इन करना है। दोस्तों जब आप उसको प्लग इन कीजिएगा तो प्लग इन करने के दौरान आपको एक क्लिक वाला आवाज आएगा। जब तक वो क्लिक वाला आवाज नहीं आएगा तब तक बोया का माइक आपके मोबाइल में सही तरीके से फिट नहीं होगा। अगर आप कोई भी मोबाइल यूज कर रहे हैं और उसमें क्लिक वाला ऑप्शन अगर नहीं आ रहा है, क्लिकिंग नहीं आ रहा है, तो आपको बोया का माइक वहां पे सही से वर्क नहीं करेगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि मैं अपने मोबाइल का बैक कवर निकाल लेता हूँ। बैक कवर निकालने के बाद सबसे पहले आपको माइनो का आवाज सुनाऊंगा और जैसे मैं यहाँ पे बोया के माइक को प्लग इन करूंगा उसके बाद आप यहाँ पे देखिएगा कि आपको साउंड की क्वालिटी कितनी बेटर देखने। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल का बैक कवर यहाँ पे निकाल लिया है और अभी जो मैंने प्लग इन किया हुआ है ये माइनो का माइक को प्लग इन किया हुआ है, बोया का माइक अभी तक प्लग इन नहीं किया हुआ है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा जैसे मैं यहाँ पे बोया का माइक को प्लग इन करूँगा तो प्लग इन करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड की क्वालिटी में आपको काफ़ी हद तक सुधार देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क करेगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, बोया का माइक को प्लग इन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी सुना देता हूँ। तो दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बोया का माइक को प्लग इन कर लिया है। ये आपको कंडेंसर देखने को मिलेगा, इस कंडेंसर को मैंने हाथ में रखा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो माइक है ये माइक मेरे पास देख सकते हैं बोया का माइक है और ये काफ़ी अच्छी तरीके से अब आपको दिख रहा होगा वर्क कर रहा है। देखिए मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ फिर से, देखिए मैंने यहाँ पे लगा लिया, उसके बाद भी आप देखिएगा काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है और इस प्रकार आप ये जो बोया का माइक में प्रॉब्लम आ रहा है उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान और देना है, ये जो कंडेंसर है इस कंडेंसर को आपको ज़मीन में नहीं रखना है। इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिप मिल जाएगा, आप क्लिप कहीं पे लगा सकते हैं, अपने पॉकेट में लगा सकते हैं, कॉलर में लगा सकते हैं, कहीं पे भी आपको लगा लेना है, नीचे में नहीं रखना है। नीचे में रखने से क्या होता है दोस्तों कि इसका जो अर्थिंग है वो ज़मीन में जाता है जिसके चलते भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस प्रकार बोया का माइक का अगर आपको प्रॉब्लम मिल रहा है तो इसको आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।